आदाब, नमस्ते, सत श्री अकाल। मैं आपका अपना सैम भाई हमारे चैनल में आपका स्वागत करता हूँ। आज मैं आपको कोई साधना, कोई तंत्र प्रयोग नहीं देने वाला। आज मैं आपको एक ऐसा प्रयोग दूंगा जो आपके स्वास्थ्य से संबंधित है। मैं आपको आयुर्वेदिक काढ़ा बताऊंगा जिससे आपकी खांसी से राहत पा सकते हैं। ये 100% आयुर्वेदिक है। इसको मैंने खुद इस्तेमाल किया है। यह बहुत ही प्रयोगी है। दिव्य पेय इस काढ़े का नाम है। इसको बनाने के लिए आपको 1 कप पानी लें, उसमें 1 चम्मच दिव्य पेय का लें। लेकिन मैंने तो चलो 1.5 चम्मच लिया है। आप अपने हिसाब से इसमें मिला सकते हैं कि आपको कितनी आवश्यकता है। और मिठास के लिए आप चीनी, शक्कर, गुड़ का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर ज़्यादा खांसी हो रही है तो आपको दिन में 3-4 बार इसका सेवन करना चाहिए। इससे आपको बहुत ही आराम मिलता है। अगर कोई बंदा इसको डायरेक्ट यूज़ नहीं करना चाहता तो आप इसमें, जैसे अगर कोई चाय पी रहा है तो आप चाय में इसका आधा चम्मच मिला सकते हो या 1 चम्मच। अपने हिसाब से, अपनी आवश्यकता के हिसाब से आप इसमें मिला सकते हो। आप ये काढ़ा पानी में भी तैयार कर सकते हो, चाय में भी तैयार कर सकते हो। यह मैंने खुद प्रयोग किया है। बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट मिला है मुझे। इससे छाती पूरी तरह हल्की हो जाती है। सर्दियों में आम तौर पर खांसी, ज़ुकाम वगैरह सबको लगता ही लगता है। तो आप ये आयुर्वेदिक प्रयोग कर सकते हो बहुत ही आसान तरीके से। चलो हम बताते हैं कि इसमें कौन सी जड़ी बूटी डाली गई है। दालचीनी, जयवंती, लौंग, जायफल, काली मिर्च, गुलाब, सौंफ, मलट्ठी, तेज पत्ता आदि प्रकार के और भी बहुत जड़ी बूटी डाली गई है। कृपया करके यह प्रयोग आप कर सकते हो और खांसी ज़ुकाम से राहत पा सकते हो। धन्यवाद। अगर आप सभी को हमारी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद। हम मिलते हैं आपको अगली वीडियो में इसी तरह कुछ अच्छी जानकारी लेकर।